हेलो फ्रेंड्स, मस्ट वेलकम ऑन संतोष इन्फो सेंटर। जैसे कि आप जानते हैं इस चैनल पे जॉब से रिलेटेड सारी जानकारी दी जाती है। तो फ्रेंड्स आइए आज के न्यू अपडेट के बारे में देखते हैं। जैसे यहाँ पे देखेंगे आसाम राइफल रिक्वायरमेंट 2021 131 राइफलमैन। यहाँ पे मतलब आसाम राइफल का 131 पोस्ट आया है। जो यहाँ पे है आपका लास्ट डेट दे रखा है 26/07/2021। इसमें देखेंगे आसाम राइफल का टोटल सीट है 131। इसमें एलिजिबिलिटी जितना है सब ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। मैं ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा फ्रेंड्स, तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ऑनलाइन करने का लिंक भी इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा फ्रेंड्स। सो यहाँ पे टोटल जो PST है वो सब physical standard test. Assam rifle requirement candidates to undergo physical standard test, field trains in respected sports and medical examination on one risk expense. सो इसमें सब टोटल एग्ज़ाम होगा आपका फ्रेंड्स। तो इसके बारे में टोटल आपका ये एडवर्टाइजमेंट जो मिलेगा उसमें आपको टोटल डिटेल्स मिल जाएगा। और इसमें कैसे अप्लाई करना है तो फ्रेंड्स इसको आप ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर सकते हैं। और इसका लास्ट डेट देखेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे लास्ट डेट देखिए मेंशन किया गया है आपका 26 जुलाई 2021 फ्रेंड्स। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स आगे चलते हैं। इसमें टोटल हम देखेंगे तो यहाँ पे इम्पोर्टेंस वेबसाइट ऑफ असम राइफल रिक्वायरमेंट, तो इसका वेबसाइट का लिंक मैं अपने वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आप यहाँ से इसका नोटिफिकेशन एंड ऑफिशियल वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू। जय हिंद।